वेलकम टू हुड ऑफ कंप्यूटर्स। इस वीडियो में हम गेमडियाज की तरफ से हर्मीस E2 10 कीलेस मैकेनिकल गेमिंग कीबोर्ड का ओवरव्यू देखेंगे। फर्स्ट हम देखेंगे स्विच टाइप, जो कि है गेमडिया सर्टिफाइड ब्लू क्लिकी स्विच। ध्यान रखें, ये चेरी MX ब्लू स्विच नहीं है। एंड जो RGB थीम है वो 7 कलर बैकलाइट ब्रीदिंग थीम है। और जो केबल टाइप है वो है नॉन ब्रेडेड केबल और लेंथ इज 1.5 मीटर USB। लुक एंड फील वाइज हर्मीस E2 एक डिसेंट प्रीमियम लुकिंग गेमिंग कीबोर्ड है। लाइक अदर ऑल गेमिंग कीबोर्ड्स, इसमें भी फंक्शन प्लस मीडिया कीज है फॉर प्लेइंग एंड पॉजिंग योर मीडिया। साथ ही साथ इन दिस कीबोर्ड वी गेट फंक्शन प्लस FLM, जो कि कीबोर्ड को लॉकआउट करता है। फंक्शन प्लस F4 की से वी कैन स्वैप एरोस की डायरेक्टली। और सबसे इम्पॉर्टेंट फीचर गेमिंग मोड, जो कि विंडोज़ की या लोगो की को डिसेबल करता है। और देखें बैकलाइट ब्राइटनेस कंट्रोल फीचर की, तो टोटल इसमें 6 लेवल है, 0, 20, 40, 60, 80 और फाइनली 100। अब हम हर्मीस E2 का ओरिजिनल क्लिकी साउंड सुनेंगे, जो कि मैंने अपने रिकॉर्डर में रिकॉर्ड किया है। तो बात करें अगर अच्छे फीचर्स और फ़ायदों की, जो कि हमें इस कीबोर्ड से मिलता है, तो पहला है इसका प्रीमियम लुकिंग डिसेंट एंड सोबर लुक। सेकेंड इज़ ये 10 की लेस है, काफ़ी कॉम्पैक्ट और स्पेस सेविंग कीबोर्ड है। और थर्ड, बहुत ही इंपॉर्टेंट, रिस्पॉन्स टाइम जो है इसका 1 मिलीसेकंड है, विच इज़ वेरी कॉम्पिटिटिव। और बात करें अगर कुछ नुकसान की, तो हमें इस कीबोर्ड के साथ कोई भी RGB कंट्रोल का सॉफ्टवेयर नहीं मिलता है। हम इसके RGB कलर्स को सॉफ्टवेयर के थ्रू कंट्रोल नहीं कर सकते हैं। दूसरा, ये बहुत ज़्यादा प्राइसी है। और सबसे लास्ट, हमें स्विच चूज़ का कोई ऑप्शन नहीं मिलता है खरीदते समय।